मशीन के टब को आखिर आपको कब क्लीन करना है? मशीन की टब क्लीन प्रोसेस को रन करने से पहले मैं आपको बता दूं कि दोस्तों आपको ये लिंट बिल्डर मिलता है। टब क्लीन करने के लिए इस स्केल पाउडर को आपको डिटर्जेंट ट्रे में यहाँ पर डाल देना है। पाउडर डालने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे कि हमें टब क्लीन का अलग से एक वॉश साइकिल मिलता है। दोस्तों कई बार आपने ये देखा होगा कि एलजी की टॉपर ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में जब हम कपड़े वॉश करते हैं तो कपड़ों के ऊपर दाग और धब्बे रह जाते हैं। मशीन में हम लगातार कपड़े वॉश तो करते हैं, लेकिन कई बार हम ये भूल जाते हैं कि मशीन की क्लीनिंग भी काफी जरूरी है। लगातार मशीन में कपड़े वॉश करने पर मशीन का जो टब होता है उसका इनर पार्ट और आउटर पार्ट दोनों के ऊपर ही स्केलिंग जमा हो जाती है। स्केलिंग मतलब जो कपड़ों का मेल होता है या डिटर्जेंट की जो हार्डनेस होती है वो एज ए लेयर जो है उस पर फ्रीज हो जाती है। इसके लिए हमें मशीन के टब को टाइम टू टाइम क्लीन करना होता है। आखिर मशीन के टब को आप कैसे क्लीन कर सकते हैं और किस कंडीशन में आपको मशीन के टब को क्लीन करना है, आज के इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करेंगे। क्योंकि आज का जो वीडियो है वो एलजी टॉपलर ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के टब क्लीन का वीडियो है। मशीन के टब को आखिर आपको कब क्लीन करना है, तो मैं आपको बता दूं कि मशीन के टब को आपको 30 से लेकर 50 साइकिल के बीच में एक बार क्लीन करना है। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि आपके यहाँ जो पानी है वो जो है वो हार्ड वाटर है या उसका टीडीएस लेवल काफी ज्यादा बढ़ा हुआ है, तो उस कंडीशन में आपको टब क्लीन जो है वो जल्दी करना पड़ता है। यानी कि 30-100 साइकिल के बाद एक बार तो आपको करना ही पड़ता है। उसका एक सॉल्यूशन है। सॉल्यूशन ये है कि मार्केट में वाटर सॉफ्टनर डिवाइस आते हैं जो कि आप मशीन के वाटर इनलेट पाइप के साथ इंस्टॉल करा सकते हैं और वो आपको 1000 रुपए से लेकर 12,000 रुपए तक की प्राइस में आसानी से मिल जाते हैं। इससे होता ये है कि दोस्तों जो हार्ड वाटर आपका होता है वो सॉफ्ट वाटर में चेंज हो जाता है। इससे आपके कपड़े भी काफी अच्छी तरीके से धुलते हैं और आपको फ्रीक्वेंटली मशीन के टब को क्लीन करने की जरूरत नहीं होती है। नॉर्मली आपको मशीन के टब को जो है वो 40 प्लस साइकिल के बाद एक बार क्लीन करना जरूरी है। और टब क्लीन करने के लिए एलजी में ये स्केल पाउडर आता है जिससे कि आपको एक साथ कंज्यूम करना है और मशीन के टब को क्लीन करना है। मशीन की टब क्लीन प्रोसेस को रन करने से पहले मैं आपको बता दूं कि दोस्तों आपको ये लिंट बिल्डर मिलता है जिससे कि आपको 7 से 10 साइकिल के बाद एक बार बाहर निकालकर साफ करना जरूरी है। क्योंकि लगातार मशीन में कपड़े वॉश करने पर इस लिंट फिल्टर के ऊपर जो है वो कपड़ों के रूए या मेल जो है वो काफी मात्रा में जमा हो जाता है। इसलिए आपको इसे 7 से 10 दिनों में बाहर निकालना है, साफ करना है और वापस से इसे लगा देना है। टब क्लीन करने के लिए इस स्केल पाउडर को आपको डिटर्जेंट ट्रे में यहाँ पर डाल देना है। मैक्सिमम पोर्शन आप यहाँ पर जो है वो डाल दें। बाकी बचा हुआ जो पोर्शन है वो आपको इस जो टब है उसमें चारों तरफ इस तरीके से सर्कुलेट कर देना है। पाउडर डालने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे कि हमें टब क्लीन का अलग से एक वॉश साइकिल मिलता है। तो हम यहाँ से वॉश साइकिल को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद केवल आपको यहाँ से स्टार्ट बटन प्रेस करना है। टोटल टाइमिंग आपके सामने यहाँ पर आ चुकी है। 99 मिनट्स टोटल मशीन लेगी। उस दौरान मशीन आपके जो टब है उसका जो इनर पार्ट होता है यानी कि अंदर वाला जो हिस्सा होता है और बाहरी वाला जो हिस्सा होता है उनको दोनों को काफी अच्छी तरीके से क्लीन करेगी। मशीन ने टब क्लीन प्रोसेस को कंप्लीट कर दिया है। आप देख सकते हैं कि दोस्तों जो हमारा टब है वो काफी बढ़िया तरीके से क्लीन हो चुका है। इसका जो इनर पार्ट है वो तो काफी बढ़िया तरीके से क्लीन हुआ ही है, लेकिन इस प्रोसेस के दौरान मशीन जो है वो आउटर पार्ट को भी काफी बढ़िया तरीके से क्लीन करती है। तो ये रही कंप्लीट इन्फॉर्मेशन एलजी की टॉपर ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन की टब क्लीन प्रोसेस के बारे में। उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने फैमिली फ्रेंड्स मेंबर के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आपके कोई सवाल है तो प्लीज कमेंट जरूर करें। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। मिलता है बहुत जल्दी अपनी वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।